देखो देखो बच्चों, हम अपनी जेसीबी को लेकर यहाँ पर मिट्टी की लोडिंग करने के लिए आए थे बच्चों। पर जब हम अपने मिनी ट्रैक्टर में जेसीबी से मिट्टी की लोडिंग कर रहे थे तो बच्चों हमको मिट्टी में ना जाने क्या दिखा। चलो पहले इसके ऊपर से सारी मिट्टी हटाते हैं और देखते हैं बच्चों आखिर ये मिट्टी के नीचे क्या दबा हुआ है। बच्चों अभी तो हमें कुछ पता ही नहीं चल रहा ये क्या है। मुझे तो लगता है ये किसी चीज के टायर हैं। बच्चों ये मिट्टी में आखिर कैसे दब गए होंगे। चलो पहले इसे मिट्टी से बाहर निकालते हैं और फिर देखेंगे आखिर ये क्या है। बच्चों मुझे तो ये कोई गाड़ी लग रही है। अरे नहीं नहीं बच्चों, ये तो एक ड्रैगन वाला ट्रक है। ओहो, ये तो बच्चों ड्रैगन वाला ट्रक निकला। ये मिट्टी में ही दबा हुआ था। इसको बच्चों मिट्टी में किसने दबा दिया होगा, पता नहीं। चलो देखते हैं इस मिट्टी में और कुछ तो नहीं छुपा हुआ। मुझे लगता है इस मिट्टी के अंदर तो कुछ ना कुछ और भी छुपा हुआ होगा। जब इसके अंदर हमें ट्रक मिला तो ना जाने और क्या क्या मिलेगा। देखो बच्चों ये और भी कुछ सामान है। चलो इसको भी बाहर निकाल कर देखते हैं आखिर ये क्या है। बच्चों क्या लगता है क्या हो सकता है। ओहो, ये तो एक स्पिनर है, लट्टू है। हाँ बच्चों हाँ, ये तो लट्टू। देखो इसे चलाकर देखते हैं ये कैसे चलता है। बच्चों ये भी उस मिट्टी में छुपा हुआ था। देखो कैसे मजे से गोल गोल घूम रहा है। ओहो बच्चों, चलो जेसीबी को लेकर चलते हैं और देखते हैं इस मिट्टी के अंदर अब के हमको क्या मिलेगा। हमको तो ना जाने तरह तरह का क्या क्या सामान मिलते ही जा रहा है। बच्चों इस मिट्टी के अंदर इस सब सामान को किसने छुपाया होगा। ओहो, यह देखो बच्चों ग्रीन कलर नजर आ रहा है। आखिर ये क्या सामान हो सकता है। चलो जल्दी से इसके ऊपर से मिट्टी हटाते हैं और देखते हैं ये क्या है। बच्चों ये तो मुझे पता ही नहीं चल रही क्या है। इसे खोलकर देखते हैं आखिर ये क्या है। ओहो, अब समझ आया। ये तो बच्चों एक छोटा सा पंखा है, हाथ वाला पंखा। ये देखो बच्चों इस मिट्टी के अंदर तो तरह तरह की चीजें हैं। चलो देखते हैं अब की बार हमको क्या मिलता है। अरे यह देखो बच्चों कुछ नजर आ रहा है, रेड कलर दिख रहा है। चलो इसके ऊपर से पहले सारी मिट्टी साफ करते हैं और फिर देखेंगे आखिर ये क्या है। हाँ बच्चों हाँ, ये तो मुझे लगता है कुरकुरे हैं। बच्चों इसके अंदर तो खाने पीने का सामान भी छुपा हुआ है। अरे बच्चों इस मिट्टी के अंदर खिलौने भी, खाने पीने का सामान भी और ना जाने क्या क्या तरह तरह के आइटम हैं। अरे बच्चों ये आखिर कैसे आए होंगे। अगर हम यहाँ मिट्टी की लोडिंग करने के लिए नहीं आते हमको तो ये मिलता ही नहीं। देखो बच्चों यहाँ और भी कुछ मिला हमें। ये तो कोई गेम लग रहा है। चलो पहले इनको बाहर निकालते हैं और फिर इनको खोलकर देखेंगे आखिर ये क्या है। चलो बच्चों इन दोनों को अब खोलकर देखते हैं। ओहो, ये तो बच्चों नंबर वाला गेम है। देखो इसके अंदर एक छोटी सी बॉल घूमती है इन नंबर के अंदर। हाँ बच्चों हाँ, अब देखते हैं हमको क्या मिलता है। देखो बच्चों ब्लू कलर नजर आ रहा है। आखिर ये क्या हो सकता है। चलो जल्दी से इसके ऊपर से मिट्टी हटा देते हैं और देखते हैं क्या छुपा हुआ है। बच्चों ये तो एक चॉकलेट है। ओहो, मुझे लगता है यहाँ एक और चॉकलेट छुपी हुई है। देखो हाँ बच्चों दो दो चॉकलेट निकली इस मिट्टी के अंदर। अरे बच्चों हमारे तो आज मजे ही आ गए। चलो बच्चों इस मिट्टी के अंदर ढूंढते हैं और क्या सामान निकलता है। देखो बच्चों ग्रीन कलर दिख रहा है। मुझे लगता है ये भी कुछ सामान ही होगा। हाँ चलो पहले इसको बाहर निकालते हैं फिर देखते हैं आखिर ये क्या होगा। अरे बच्चों ये तो एक छोटा सा भोंपू है। ओहो वाह, आज तो हम इसको बजाएंगे पूरे दिन। यह देखो और क्या है ये। बच्चों ये बॉक्स वाली शार्पनर है। हाँ बच्चों हाँ, ये देखो शार्पनर बॉक्स वाली। ओहो, और ये क्या है बच्चों। देखो इसे भी हम बाहर निकाल कर खोल के देखते हैं ये क्या सामान है। मुझे तो अभी कुछ पता ही नहीं चल रहा। चलो इसे खोल कर देखते हैं आखिर ये क्या है। ओहो, अब समझ आया। बच्चों ये तो एक पैरासूट है छोटा सा।
हाँ बच्चों हाँ, जिससे हम हवा में उड़ते हैं। पर ये बच्चों छोटा वाला है, इससे हम उड़ नहीं सकते। देखो ये रहा, ये तो एक छोटा सा पैरासूट निकला। ओहो बच्चों, इसके अंदर तो पैरासूट भी निकल रहा है। और ये क्या छुपा हुआ है, यह देखो बच्चों, रंग बिरंगा। ओहो, ये तो मुझे लगता है एक रंग बिरंगी इरेजर है। बच्चों इस मिट्टी के अंदर तो सब तरह के सामान हैं, पढ़ने लिखने का भी, खेलने का भी। और ये क्या है बच्चों, ग्रीन कलर का, देखो इसे भी बाहर निकालते हैं। ये तो एक सीटी है, विसिल। हाँ बच्चों हाँ, वाव बच्चों, आज तो मजे ही आ गए। चलो जेसीबी से देखते हैं और कुछ तो नहीं छुपा हुआ। मुझे तो लगता है हमने ज्यादातर सामान तो निकाल लिया। अरे नहीं बच्चों, यहाँ तो अभी और भी कुछ है। यह देखो, ये तो बच्चों मुझे लगता है मेंटोस वाली टॉफियां हैं। ओहो हाँ बच्चों हाँ, इस मिट्टी के अंदर तो खाने पीने का भी ढेर सारा सामान है। यह देखो, और भी टॉफी। ओहो बच्चों, आज तो हमारी पार्टी ही हो जाएगी, मजे ही आ गए। आज तो ढेर सारा सामान निकलते ही जा रहा है। यह देखो, ये भी एक केक है। हाँ बच्चों हाँ, यह देखो बच्चों, केक भी निकल रहा है इसके अंदर। चलो जेसीबी को लाकर देखते हैं और कुछ तो नहीं। बच्चों लगता है हमने सारी मिट्टी में से सारा सामान निकाल लिया। अब हम मिट्टी ट्रैक्टर में लोड कर लेते हैं, क्योंकि हम तो बच्चों यहाँ मिट्टी ही लोड करने आए थे, सामान तो